इस साउंड इफेक्ट को आप अपने वीडियो में यूज करो, फिर आपको पता चलेगा एक वीडियो को वायरल करने के लिए साउंड इफेक्ट कितनी जरूरी है। तेरा क्या होगा कालिया? वाह क्या मुस्कुराहट है, जैसे मुंह में लिया हो आज ही। कारण नरेंद्र मोदी है। देख तो कैसे शर्मा रहा है। मोगेम्बो खुश हुआ। अरे देवा, ये गड़बड़ है बाबा। मैं गाली नहीं दे सकता, फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे ऐसी गाली दूं, ऐसे ऐसे गाली दूं ना।